हाय एवरीवन, वेलकम टू अनीता नोज बेस्ट। आज हम बना रहे हैं एक सुपर क्विक चीज़ सैंडविच। जब भूख लगे और पेशेंस हो बिल्कुल ज़ीरो, बस चाहिए दो चीज़ें, दैट इज़ तंदूरी सॉस और चीज़ ब्रेड। एक ब्रेड पे सॉस, दूसरे पे चीज़, मैच मेड इन हेवन। थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, इटालियन सीजनिंग और एक क्यूट सा प्याज, बिकॉज प्याज के बिना क्या ही सैंडविच। ब्रेड को चिपकाओ देसी घी में, पैन पे दोनों साइड से टोस्ट करो टिल गोल्डन एंड क्रिस्पी। सर्व करो शेजवान सॉस के साथ, क्योंकि थोड़ा ड्रामा ज़रूरी है। एंड बूम, 5 मिनट्स में टेस्टी स्नैक रेडी। ट्राई इट एंड थैंक मी लेटर, एंड डोंट forget to like, comment and subscribe. Bye bye.